सो फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल गरिमा रेसिपीज को सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ गरिमा और गरिमा रेसिपीज में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ बहुत ही सिंपल एंड इजी ट्रिक कि किस तरीके से हम लहसुन के इस पूरे बंच को बहुत आसानी से माइक्रोवेव में पील कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं माइक्रोवेव में लहसुन को किस तरीके से पील किया जाता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे पास में पूरी लहसुन का बंच है और ये आप ऊपर से कटा हुआ देख सकते हैं। यहाँ पर जो लहसुन का जो बंच होता है, इसके ऊपर स्टेम निकली होती है, उस स्टेम को मैंने अच्छी तरीके से काट दिया है। ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो हमारी लहसुन है वो थोड़ा थोड़ा दिखने लग गई है। अब हम इसको माइक्रोवेव के अंदर 30 सेकंड के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स, इस लहसुन के पूरे बंच को अब मैं माइक्रोवेव के अंदर रखने जा रही हूँ 30 सेकंड के लिए, और अब मैं 30 सेकंड का टाइमर सेट कर दूंगी। सो ये मैंने 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव को ऑन कर दिया है एंड 30 सेकंड के बाद में हम पूरा जो लहसुन का जो बंच है उसको निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे 30 सेकंड हो चुके हैं एंड अब मैं माइक्रोवेव में से इस लहसुन के पूरे बंच को निकाल लूंगी और इसको अब आसानी से हम पील कर सकते हैं। फ्रेंड्स, प्लेट के ऊपर मैं रखूंगी इस पूरे बंच को और अब मैं इसको बीच में से थोड़ा इस तरीके से खोल दूंगी। ध्यान रखिए कि पूरा जो बंच होगा वो काफी गर्म होगा, तो हीट ना लगे उस हिसाब से आप अपने हिसाब से लहसुन के इस पूरे बंच को इस तरीके से खोल सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं, अब आप अलग अलग कर सकते हैं लहसुन को कि कितनी आसानी से पील होकर निकल रही है। ये देखिए, आप अलग अलग करेंगे तो ये इसके छिलके जो हैं वो सेपरेट हो गए हैं इस तरीके से। ये आप देख सकते हैं, बहुत आसानी से जो लहसुन है, लहसुन का जो छिलका है वो इजीली उतर रहा है। आपको बहुत एफर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ रही है। आपको बस हाथ में इस तरीके से लेना है और लहसुन को बस हाथों में हल्का सा मिसलना है। और ये देखिए, आप इस तरीके से सारी की सारी जो लहसुन है आराम से निकाल सकते हैं। आपको कई सारे जो छिलके होंगे वो फटे हुए मिलेंगे, तो आप आसानी से लहसुन को पील कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी जो लहसुन है 3-4 इकट्ठी एक साथ छिल रही है और अपने आप ही इसका जो कवर है वो गर्मी की वजह से हट गया है और लहसुन जो है वो अलग अलग हो गई। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं कि कुछ सेकंड्स के अंदर ही हमारी जो लहसुन है वो बहुत आसानी से छिल गई है। 1 मिनट के अंदर हमने जो पूरा का पूरा जो लहसुन का जो बंच था वो बहुत आसानी से पील कर लिया है। सिर्फ आपको 30 सेकंड माइक्रोवेव में लहसुन को रखना है एंड फिर उसके बाद में उसका जो बंच है उसको बीच में से खोलना है एंड बंच के बाद में आप ये देखेंगे कि जो इसके छिलके हैं वो अपने आप ही गर्मी की वजह से वो हट चुके हैं, तो आप इजीली लहसुन को अच्छी तरीके से पील कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने इतनी सारी जो लहसुन है 1 मिनट के अंदर अंदर सारा जो बंच है वो उसको आसानी से पील कर लिया है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल एंड इजी तरीका है लहसुन को पील करने का। इसको आप एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा एंड अपने कमेंट्स मेरे साथ में कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन को प्रेस करना भी ना भूलें।